हेलो दोस्तों, आज हम लोग करने वाले हैं एक न्यूडेम स्पीकर का रिव्यू जो होने वाला है 1500 वाट है नहीं। तो आइए आप लोगों को हम दिखाते हैं स्पीकर जो कि कंपनी होने वाला है एवी प्रो का है नहीं। तो आइए दिखाते हैं आप लोगों को स्पीकर। जैसे कि आप देख सकते हैं यही स्पीकर है एवी प्रो 1500 वाट का, जिसका हम रिव्यू करने वाले हैं है नहीं। और इसका चेसी भी देख सकते हैं, मस्त एल्युमिनियम का है। और इसका कॉइल होने वाला है अपना 4.5 इंच है नहीं, जिसमें इन आउट कॉइल है। तो और इसका पावर होने वाला है अपना जिसकी आप देख सकते हैं ये 1500 वाट AES पावर में होने वाला है नहीं। और कॉइल का साइज़ देख सकते हैं आप 114.2 mm है नहीं। और इसका जो मॉडल नंबर है वो है 18N1500 वाट है नहीं। और इसका आप लोगो भी देख सकते हैं कंपनी का एवी प्रो है नहीं। और आप देख सकते, तो चलिए दोस्तों हम आप लोगों को दिखाते हैं स्पीकर का क्लोज लुक। क्लोज लुक कैसा लगा बताइएगा ज़रूर है नहीं। और आइए आप लोगों को सुनाते हैं हम इसका साउंड चेक। तो साउंड चेक में और हम ले रहे हैं ये अपना स्कूप का कैबिनेट है, 4 पीस अपना 4 स्पीकर। और देव ऑडियो का 4 पीस होने वाला है लाइनर, जो कि 12 इंची में है। और उसके लिए हम एम्पली यूज करने वाले हैं, ये अपना MT का है। और ये अपना शार्प ऑडियो जो कि 4 लाइनर और 4 बेस के लिए है। और उसमें हम लोग यूज कर रहे हैं क्रॉसओवर। और आइए आप लोगों को सुनाते हैं इसका साउंड चेक। कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा जरूर। गठिया गांजा ला पी के